सब। अच्छा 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 बोले, हाँ क्या हाल है? हाँ भाई साहब, बस बढ़िया है। कहाँ हो अच्छा, आप? और ग्वालियर ही में है। अच्छा, ग्वालियर ही हो? और सुनाओ। बस ठीक है। बस यही पूछ रहे थे हम कि जे इसका मेंस का कुछ आइडिया है? अभी उसमें पिटीशन वगैरह लगाई थी किसी ने, लड़कों ने। हाँ है तो हाँ हाँ, 19 को तो उसकी हेयरिंग है शायद। हाँ हाँ। तो ये जैसे 26 को था पेपर, जून में, तो ये आगे बढ़ेगी शायद अब तो फिर। पता नहीं यार क्या आइडिया, हालांकि उसमें मैंने ये तो है ना, प्रोसीडिंग चलती रहेगी उसकी, ऐसा तो है नहीं कि रुका रहेगा। हाँ, वो तो चलती रहेगी, क्योंकि अभी जैसे हाँ अगर होता तो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन तो शायद पहले होता, क्योंकि उसमें लिखा है नोटिफिकेशन में। हाँ। तो उसकी भी डेट कुछ आती है ना। अभी कुछ पता नहीं चल रहा इसका, या सिविल जज का भी चल रहा है ना। हाँ हाँ, वो तो वो सिविल जज का वो ज्यादा जरूरी है, तो इसलिए उसको देख रहे हैं, बाकी सब ऐसे ही छोड़े ही नहीं। हाँ, ऐसा भी जैसे कुछ। उधर से जब हो जाएगा तभी इधर की प्रोसीडिंग चालू की है, करेंगे। हम्म। बाकी उसमें आर्डर में स्टे नहीं है ना, वो तो चलता रहेगा। नहीं तो वो केस भी। रिजल्ट के लिए लगाइए ना, कुछ लोगों को रिजल्ट मतलब नहीं दिया ओबीसी वालों का। हाँ हाँ, वो हमने देखा है ना। हाँ, तो फिर रिजल्ट भी कुछ ऐसा होगा शायद, रिवाइज फिर से शायद। नहीं, रिवाइज रिवाइज कुछ नहीं होगा, वो कुछ नहीं होना उसमें, समझ लो पिटीशन का तो फॉर्मेलिटी है। अच्छा अच्छा। वो तो कितने आ चुकी, उसका भी चल रहा है, क्या हाँ, वो भी बोलते है। हैं, जे वाला पीएससी हुआ था वेस्सी का शायद, भी कौन सा? चलता है, पीएससी का भी चलता है, और बहुत सारे एग्जामों का चल रहा है, कुछ नहीं होना उनका। हाँ, ऐसे ही बढ़ाते रहते हैं थोड़ी डेट। बढ़ाते रहेंगे, रिजल्ट आ जाएगा, ज्वाइनिंग हो जाएगी, पिटीशन चलती रहेंगी बस। फिर लास्ट में इन्फेक्टिवस होकर खत्म हो जाएगी, बस कुछ नहीं होना इसमें। चलो, तो अभी 26 मान के ही चले हैं ना वैसे तो। हाँ। बढ़ेगी तो है, थोड़ा बहुत भी बढ़ जाए तो है। हम्म। चलो वही। चल रही तैयारी।